जंगल का सबसे नॉटी था बंटी बंदर। एक दिन उसने देखा एक बड़ा नारियल। बंटी बोला, बस आज नारियल पानी पार्टी। लेकिन नारियल टूटा ही नहीं। उसने टेल, दांत सब लगा दिए। बोला, मैं बंदर हूं या बॉडी बिल्डर। तभी नारियल से गिरा एक कछुआ। बंटी बोला, आरी भैया, आप तो बोनस गिफ्ट निकले। मॉरल, कभी कभी नारियल से भी सरप्राइज मिल जाता है।